हेलो गाइस, आज ये टेक्निकल इंडिया चैनल का ओनर विशाल आपके सामने एक और नई वीडियो लेकर आ रहा है। और इसमें ये आपको बताएगा कि पबजी गेमिंग के लिए बेस्ट फ़ोन कौन है जो 20,000 के अंदर आ जाए। बेस्ट फ़ोन क्या मतलब जिसमें सही से चल पड़े ना, वो फ़ोन कौन सा है जिसमें मतलब कि पबजी लैग ना मारे। तो भाई मैं आपको ऑनलाइन खोल के बताऊंगा कि कौन सा फ़ोन सबसे बेस्ट है। तो भाई चलो हम खोलेंगे अपना फ्लिपकार्ट। हम एस्टिमेट 20,000 की रेंज तक देखेंगे फ़ोन जो पबजी बिल्कुल सही ढंग से चलाए। ब्रांड न्यू फ़ोन्स। चलो गेमिंग फ़ोन देखते हैं। सर्चिंग गेमिंग फ़ोन्स सर्च करते हैं भाई, कौन से गेमिंग फ़ोन्स आते हैं। देखो ये पहला ही आया है Redmi Note 8 Pro। इसकी लुक भी सही है। 64 मेगापिक्सल कैमरा है इसका, बैक साइड, और C टाइप चार्जर है इसका। और इसकी 6 GB से शुरू हो रहा है, शायद 6 GB से, हाँ 6 GB से शुरू हो रहा है। 664 और 128 तक इसकी लिमिट है। तो गाइस इसमें 4 रंग आपको मिलेंगे। एक शैडो ब्लैक रंग मिलेगा, एक गामा ग्रीन रंग, एक हेलो वाइट रंग, और एक इलेक्ट्रिक कलर मिलेगा, इलेक्ट्रिक ब्लू कलर। तो भाई इस फ़ोन के फीचर्स देखते हैं अब। सो गाइस इसकी हाइलाइट्स में दिया है कि 6 GB इंटरनल से लेकर ये 512 एक्सपेंडेबल 512, मतलब इसमें आप मेमोरी कार्ड जो है वो 512 GB तक डाल सकते हैं, मतलब स्टोरेज का डाल सकते हैं। और इसकी मेमोरी जो वो आप पे डिपेंड है कि आप कितने का लोगे, 8 128 लोगे या 6 64 लोगे या 6 128 लोगे, ये आप पे डिपेंड करेगा कि आप कौन सा फ़ोन लोगे। बस फंक्शन सब कुछ सेम होंगे, पर भाई स्टोरेज का फ़र्क होगा थोड़ा, तो फिर उसका फ़र्क पड़ेगा। तो इसका कैमरा है पिछला 64 + 8 + 2 + 2, 64 मेगापिक्सल कैमरा, और एक 8 मेगापिक्सल और 2 मेगापिक्सल। और इसके कैमरा हम बताते हैं आपको पीछे का। ये देखो भाई, सबसे ऊपर वाला है 64, सबसे ऊपर वाला, फिर 8, बीच वाला 8 मेगापिक्सल का है, फिर नीचे सेकंड फिर 2 मेगापिक्सल का है। ये साइड में जो फ्लैश के नीचे ये भी 2 मेगापिक्सल का है। ये फोकस के लिए हेल्प करता है। साइड में जो है, साइड में जो उसके नीचे ये साइड वाला कैमरा नहीं है जो फ्लैश के नीचे, वो फोकस मारता है, बस फोकस के लिए हेल्प करता है। तो गाइस इसकी बैटरी है 4500 mAh। 4500 mAh मतलब आप पूरे दिन पबजी खेलोगे तो एक दिन तो निकाल जाएगी नॉर्मल से। और इसका MediaTek Helio G90 प्रोसेसर, ये प्रोसेसर बहुत सही है। इसमें गेम हवा की तरह चलेगी भाई। तो एक फ़ोन ये आ गया जो मतलब 20,000 की रेंज तक जो है वो बिल्कुल सही गेम चलेगी इसमें, नो लैग इशू, कोई इशू नहीं होगा इसमें। अब दूसरा फ़ोन देखते हैं। अब दूसरा फ़ोन है ये, तो भाई ये नहीं चलेंगे। Realme 5 Pro देखते हैं। Realme 5 Pro ये क्रिस्टल ग्रीन रंग में है अभी अलाउड। वैसे बहुत रंग होंगे, वाइट, ग्रीन, ब्लू, अब आप पे ही डिपेंड है इसका भी। और इसकी देखते हैं हम फीचर्स। इसके फीचर्स हैं 64 मेगापिक्सल, ये तो आपको पता ही है। एक्सपेंडेबल 256, इसमें 256 कर सकते हैं। और Redmi Note 8 Pro में 512 GB तक कर सकते हैं एक्सपेंड। इसकी रैम इसका इंटरनल एक्सपेंड कर सकते हैं। और इसका कैमरा 48 मेगापिक्सल पैक, 48 मेगापिक्सल +8 +2 क्वाड कैमरा। और फ्रंट इसका 16 मेगापिक्सल है। इसकी बैटरी 4035 मतलब 4035 mAh बैटरी। Redmi Note 8 Pro से तो कम है इसकी, पर इसकी रेंज भी कम है ना, 15,000 है। इसका प्रोसेसर क्वालकॉम स्नैपड्रैगन SDM 719 ऑक्टा कोर 2.3 गीगाहर्ट्ज़ प्रोसेसर। इसका भी बिल्कुल सही है, मतलब गेमिंग के लिए सही है ये प्रोसेसर भी। फास्ट चार्जर है 3.0, ट्रिपल कार्ड स्लॉट और इसमें। तो भाई ये भी एक गेमिंग के लिए बेस्ट है, पबजी गेमिंग के लिए। जो पबजी लवर्स हैं, पबजी खेलने में बहुत इंटरेस्टेड हैं, वो भाई इनके लिए ठीक है। ये मोटो का नहीं है ठीक।
रेडमी 7 प्रो पे बिल्कुल सही है। इसका बता देते हैं हम आपको रेंज। इसकी रेंज है कि 14,000 का रेंज है इसका, 14,000। इसका इंटरनल फीचर बता देते हैं भाई। 4000 mAh बैटरी है इसकी, क्वाडम कोर 675 प्रोसेसर है इसका, ठीक है, 675। और इसका कैमरा भी 48 मेगापिक्सल है, फ्रंट 13 मेगापिक्सल है। और 4.0 स्पोर्ट क्विक चार्ज, एकदम चार्ज होगा 4.0 स्पोर्ट, सी टाइप है मतलब ये भी। तो भाई ये 3 फ़ोन मैंने आपको बताए हैं। ये फ़ोन भी बेस्ट हैं भाई गेमिंग के लिए, पबजी गेमिंग के लिए। आप इससे भाई यूट्यूब पे अपना गेम रिकॉर्ड करके डाल भी पाओगे। मतलब जो यूट्यूब के लिए इंटरेस्टेड है वो अपना गेम इसमें रिकॉर्ड करके डाल सकते हैं मज़े से। क्योंकि स्क्रीन रिकॉर्ड करो भाई मेहनत करो। देखो मेरा भी अभी न्यू चैनल है, मैं ही मेहनत कर रहा हूँ ना भाई। जिसको अच्छी लगेगी वीडियो भाई वो खुद से सब्सक्राइब करेगा और लाइक भी करेगा और बेल आइकन को भी दबाएगा, ताकि वो हमारी अगली वीडियो देख पाए, और मतलब अच्छी वीडियो आएगी हमारी अगली, तो वो उस वीडियो को भी स्किप ना करे भाई। तो भाई 3 तो मैंने बता दिया आपको। एक Honor 9X, Honor के फ़ोन में कुछ है नहीं लगते। सैमसंग 24 है ये 20,000 के आगे टप गया, सैमसंग भी आगे टप गया। Vivo Z1X भी ठीक है भाई। वीवो के फ़ोन की एम असिस्ट वगैरह जो है पबजी में, मतलब वीवो और रेडमी के एम असिस्ट बहुत ख़तरनाक है भाई। ये एकदम बंदे को ले जाता है अपने सामने वाले को। तो भाई ये 4-5 फ़ोन जो बताए मैंने, ये सबसे सही फ़ोन है जो मतलब गेमिंग के लिए बिल्कुल सेक्सी बैठेंगे, बोलते ना जिसको, एकदम झकास फ़ोन है ये, झकास भाई। तो देर किस बात की भाई, डिसाइड करो कौन सा फ़ोन लेना है। वैसे मेरी ओर से राय है, Redmi Note 8 Pro ये ले लो, या फिर एक पोको F1 F2 भी आ गया वैसे, F2 चलो 21-22 के, पर पोको का F1 सीरीज़ ले लो, वो 15,000 की है। वो भी बहुत मतलब सही फ़ोन है वो गेमिंग के लिए। देख लो भाई मेरी ओर से, तो पोको F1 या फिर Redmi Note 8 Pro ले लो। तो भाई अच्छी लगी हो हमारी वीडियो तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब और बेल आइकन ज़रूर दबा देना भाई। पहली वीडियो यार, ज़रा हकला रहा हूँ, धीरे धीरे भाई बोलने की आदत पड़ जाएगी भाई। तो मदद करो यार, सपोर्ट करो अपने भाई को, लाइक सब्सक्राइब जरूर कर दीजिए चैनल को भाई। और भाई स्किप मत कीजिएगा वीडियो, क्योंकि भाई 4 घंटा वो उस टाइम चाहिए मुझे, तो मैं अपना मतलब मैं कहीं पे स्टैंड हो पाऊँगा ना। तो भाई आपकी मदद की ज़रूरत है मेरे को भाई, तो मदद कीजिए भाई। और क्या बोलूँ भाई, अब आपके ऊपर निर्भर है भाई। आपको अच्छा लगा तो भाई कर दो लाइक, सब्सक्राइब और बेल आइकन तो ज़रूर दबाना। और इस वीडियो को स्किप मत करना, क्योंकि जो मैं जानकारी दे दी मैंने, वो अगर आप स्किप करके देख रहे हो तो आप उसको नहीं ले पाओगे, वो आधी अधूरी रह जाएगी आपके पास। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए गुड नाइट।